तो आज हम जानेंगे कि O2 सेंसर कैसे चेंज किया जाता है वेंटिलेटर में। तो पूरे वीडियो के साथ बने रहिए और सीखिए कि कैसे O2 सेंसर वेंटिलेटर में चेंज किया जाता है। तो अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। कट करके मोड़ के हाई कैलिब्रेशन कैलिब्रेशन स्टार्ट हो गया है ना। इसको 100 पे रखना ज़रूरी है ना। ऑक्सीजन वो क्या है, ऑक्सीजन मिलाने वाला। मैनुअल ऑक्सीजन बढ़ाने। अच्छा, मैनुअल ऑक्सीजन बढ़ाने वाला, उसको 100 पे रखना है। उसके बाद कैलिब्रेशन स्टार्ट करना है ना। अभी कैलिब्रेशन हो रहा है, खाली O2 के लिए परमिशन हो रहा है। कैलिब्रेशन। अच्छा, ये हाई एल्ड है, एल्ड लिखना है। अच्छा, O2 कैलिब्रेशन। अच्छा, तो अभी इसको क्या कीजिएगा, चेंज करेंगे। अच्छा O2 सेंसर चेंज कीजिएगा है ना। ठीक है। अच्छा, ये O2 सेंसर चेंज करने के लिए आप ओपन कर रहे हैं। ठीक है, पहले ओपन करवा लेते हैं। ये सर ये सारे पेज को आप खोलिएगा है ना। तो चलिए सब पेज को खोल लेते हैं भेंट के। देखते तो चलिए। एक तो पेच रह गया क्या? कहाँ पे है सर इसका O2 सेंसर? ये रहा O2 सेंसर। अच्छा, इसमें देखें, O2 सेंसर यही है ना। ये न्यू वाला है, ये पुराना वाला, ये ख़राब हो गया है और ये चेंज होगा। रुकिए सर, दिखाने दीजिए किस तरह से चेंज कर रहे हैं आप, कैसे लगाना चाहिए। तो देख रहे हैं इस तरह से लगाया जाता है, लगाकर घुमा कर आराम से उसमें बैठाया जाता है ना। टाइट किया जाता है। अच्छा अच्छा, और वो कहाँ से, वो क्लिप है ना। खुलने के बाद ऐसा रहता है ना।
तो वो क्लिप कहाँ से खोले थे ये बता दीजिए। पावर बोर्ड से पावर बोर्ड। चेंज करने के लिए है। अच्छा, एसन पी एसन है। यहाँ से खुला था। रुक जाइए सर, फिर से कैलिब्रेट कीजिएगा। ऑटोमेटिक कैलिब्रेट ले लिया। नहीं, देखते हैं कि अभी जरूरत पड़े। नहीं, जरूरत नहीं। इसका एसेसरीज लगाएंगे। Kapan lagi? Boleh. Nah, kapan lagi, Pak? Hah? Kapan kesah? Start, start, confirm. यहाँ पे 100% बताना चाहिए। ऑक्सीजन लेवल 100 बताना चाहिए। हाँ, बता रहा है। कम करने पे कम हो गया। तो इस तरह से कैलिब्रेट किया जाता है, ऑटो सेंसर चेंज किया जाता है ना। ये क्या है? सेंसर, ऑटो सेंसर। ऑटो फ्लो सेंसर। अच्छा, ऑटो फ्लो सेंसर है। ऑटो फ्लो सेंसर चेंज किया है ना सर?